नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे YouTube चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं या नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ ही दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे होगा ये जब भी नई वीडियो हम YouTube पर अपलोड करेंगे तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगी। अब बात कर लेते हैं आज की वीडियो पर। आज की वीडियो है असिस्टेंट लोको पायलट टेक्नीशियन वैकेंसी है, जिसकी जॉब लोकेशन रहने वाली है ऑल इंडिया। और असिस्टेंट लोको पायलट की 20 पद खाली हैं और टेक्नीशियन के 20 पद खाली हैं, ठीक है। और सैलरी रहेगी 18,000 से 66,000 रुपये, ठीक है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन रहने वाली है 10वीं पास प्लस ITI डिप्लोमा। सिलेक्शन प्रोसेस रहेगी रिटन एग्जाम विद इंटरव्यू। एज लिमिट जो रहने वाली है वो 40 ईयर रहेगी। और आयु में जो छूट दे रही है वो है उनके नियम के अनुसार ही होगी। इच्छुक उम्मीदवार ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और इस भर्ती से जुड़ी और जानकारी के लिए आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन चेक कर सकते हैं, जिसकी लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध करवा देंगे। अब बात कर लेते हैं एप्लीकेशन फ़ीस की। एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पे OBC जनरल किसी को कोई फ़ीस नहीं देनी, ना ही SC/ST को कोई फ़ीस देनी है, ठीक है। अब अप्लाई ऑनलाइन की लिंक और डाउनलोड ऑफिशियल नोटिफिकेशन की लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, ताकि आपको फ़ॉर्म अप्लाई करने में आसानी हो। धन्यवाद। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर ज़रूर करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें।